वर्लपूल का फ्रिज है 170 लीटर का। तो इसके कंप्रेसर में कुछ आवाज़ आ रही है, तो एक बार इसको पहले चला कर देख लेते हैं। ये आप आवाज़ सुन रहे हैं, ये कंप्रेसर आवाज़ कर रहा है। तो इसको करेंगे हम चेंज, नया कंप्रेसर डाल देंगे इसकी जगह हम डालेंगे गोदरेज का। वैक्यूम हो चुका है कंप्लीट। तो अभी करेंगे हम गैस चार्ज।